हेलो रन, आई होप आप सभी मुझे सुन पा रहे हैं एंड यू गाइज आर लाइव ऑनलाइन. प्लीज़ टेल मी योर स्टेटस इन द चैट विंडो सो दैट वी कैन स्टार्ट द डिस्कशन हियर. So those who are online, say hi in the chat window so that we can start the discussion. So let us wait for everyone to join in. As soon as everyone joins in, we can start. हाय ज्योति, हाय आशुतोष. आई होप दैट यू कैन सी मी और आप सभी मुझे देख भी पा रहे हैं एंड वी विल बी हैविंग अ डिस्कशन ऑन दिस सेशन. तो कुछ डिस्कशन हम लोग करने वाले हैं. दिस इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कशन फॉर ऑल ऑफ यू दोज हु आर स्टार्टिंग योर प्रिपरेशन फॉर यूजीसी नेट फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम. सॉरी. So those who are online, again say hi. जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए बिफोर वी स्टार्ट दिस सेशन. ओके, सो वी आर जस्ट ऑनलाइन. वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग ओनली. गुड आफ्टरनून सोमवीर, गुड आफ्टरनून आशुतोष, गुड आफ्टरनून सूरज तिवारी. ठीक, आई होप दैट यू आर एबल टू सी द स्क्रीन हियर. मुझे लगता है कि आप शायद आप स्क्रीन को देख पा रहे होंगे. लेट मी ऑल्सो रिड्यूस सम साइज. आई गेस इट विल बी बेटर. गुड आफ्टरनून साहिब, हाय ज्योति. ओके, सो इन दिस सेशन अगेन द कंप्लीट सेशन इज मोर अबाउट हाउ कैन यू स्टार्ट योर प्रिपरेशन रिगार्डिंग एनटीए यूजीसी नेट. तो आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं दोज हु आर करंटली स्टार्टिंग योर प्रिपरेशन, जो अभी पहली बार एग्जामिनेशन देंगे. एंड दिस इज़ मोर अबाउट हाउ कैन यू स्टार्ट योर प्रिपरेशन. कैसे स्ट्रैटेजी आपको फॉलो करनी है, व्हाट आर द बुक्स दैट यू हैव टू फॉलो एंड व्हाट इज द काइंड ऑफ स्ट्रैटेजी यू कैन फॉलो. ओके, सो इन दिस वीडियो वी विल बी आंसरिंग ऑल दीज क्वेश्चंस, विच इज व्हाट इज द सिलेबस ऑफ एनटीए नेट एग्जामिनेशन. सेकेंड, व्हाट इज the clear pictures regarding the marks distribution, how many marks you get in NTNet, what is the cutoff for assistant professor and junior research fellow, that is JRF, what are the most critical and important subjects, कि जो सबसे important subject है, सबसे critical subject है, वो कौन कौन से subject हैं, and what are the subjects that you have to study and you have to focus, and the units and the subjects that you can leave. कुछ ऐसे subject है जहाँ से NTNet से examination में questions नहीं पूछे जाते हैं. So what are those subjects that you can leave in the exam preparation? Then what are the books and the study material that you can use and you can follow? And the get, what are the notes that you can get from the authentic sources? How can you prepare your timetable and learn from the experiences of other students? How can you learn, what are the resources? So we'll be discussing about all these few things. तो ये जो सभी questions हैं वो सब हम यहाँ पर answer करने की कोशिश करेंगे. And the link of this web page is also embedded in the chat section. तो ये जो link है वो इस video के description section पे as well as in the comment section you can find the same link for this web page. You can open this web page on your desktop, computers, laptops and everything. आप इस link को open कर सकते हैं. You can visit our website which is www.digimentor.com. Go to the comment section of this video and you can also go to the description section of this video. You can find the link for this web page. ठीक है, so सबसे पहले we can start our discussion using the syllabus of NTA UGC NET. ठीक है, so this is the syllabus for NTA UGC NET.
correct. So let me also open it. Syllabus for NTA UGC NET. Okay. So we have 2020. And instead of saving, can you another link? Let me also find the syllabus link here. So यहाँ से हम लोग syllabus ले लेते हैं. So here you can see we have the syllabus for paper 2. Obviously we are discussing about the paper 2. So in paper 2, what are the subjects you have? As you can see, we have subjects as discrete structures and optimization, which is your unit 1. जो डिस्ट्रिक्स डिस्क्रीट स्ट्रक्चर्स एंड ऑप्टिमाइजेशन है, ये आपका यूनिट वन है. इन दिस यू हैव मैथमेटिकल लॉजिक, यू हैव सेट्स एंड रिलेशंस, काउंटिंग, ग्राफ थ्योरी, बूलियन अलजेब्रा एंड ऑप्टिमाइजेशन. देन यू हैव यूनिट टू विच इज़ कंप्यूटर आर्किटेक्चर ऑर्गनाइजेशन. अगेन दिस यूनिट टू कंप्यूटर आर्किटेक्चर ऑर्गनाइजेशन इज इट इज़ मेड अप ऑफ कॉम्बिनेशन ऑफ टू डिफरेंट सब्जेक्ट्स, एक्चुअली थ्री डिफरेंट सब्जेक्ट्स. जो आपका कंप्यूटर आर्किटेक्चर ऑर्गनाइजेशन है, ये तीन अलग अलग सब्जेक्ट से मिलकर बना है. द फर्स्ट सब्जेक्ट इज़ योर डिजिटल लॉजिक, जैसे कि ये आपका डिजिटल लॉजिक है, जिसके अंदर डिजिटल लॉजिक के टॉपिक्स आपके पास आते हैं. फॉर एग्जांपल लॉजिक गेट्स, बुलियन अलजेब्रा, के मैप्स, फ्लिप फ्लॉप्स, सिक्वेंशियल सर्किट्स एंड एफएसएम एंड एएसएम, ऑल दीज थिंग्स आर देयर. एंड देन यू हैव डेटा रिप्रेजेंटेशन, विच इज़ बेसिकली योर नंबर सिस्टम चैप्टर. एंड दिस नंबर सिस्टम चैप्टर अगेन यू आर गोइंग टू स्टडी इन डिजिटल लॉजिक ओनली. नाउ दिस पोर्शन इज़ कंप्यूटर आर्किटेक्चर एंड ऑर्गनाइजेशन. ये जो सारा पोर्शन आपके पास है, ये कंप्यूटर आर्किटेक्चर और ऑर्गनाइजेशन का पोर्शन है. टिल हियर ऑल दिस पोर्शन इज कंप्यूटर आर्किटेक्चर ऑर्गनाइजेशन. एंड द लास्ट पार्ट हियर इज मल्टी प्रोसेसर्स. ओके, सो दिस इज मल्टी प्रोसेसर सिस्टम्स आर बेसिकली एडवांस्ड कंप्यूटर आर्किटेक्चर ऑर्गनाइजेशन दैट यू स्टडी इन योर मास्टर्स लेवल. फिर उसके बाद जो अगला सिलेबस आता है, वो आपके पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस एंड कंप्यूटर ग्राफिक्स के लिए है. सो हियर वी हैव सी प्रोग्रामिंग इन द सिलेबस, एज वेल एज ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग यू हैव सी प्लस प्लस इन द सिलेबस. ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में आपके सिलेबस के अंदर सी प्लस प्लस आता है. एंड फॉर कंप्यूटर ग्राफिक्स दिस अगेन सब्जेक्ट विच इज़ अ डिफरेंट सब्जेक्ट हियर. तो यहाँ पर ये जो थर्ड यूनिट है, थर्ड यूनिट इज मेड अप ऑफ थ्री डिफरेंट पोर्शंस, विच इज़ योर सी प्रोग्रामिंग, your computer architecture organization, and then after this computer architecture organization you also have C++. तो यहाँ पर C++ भी आपके सिलेबस में आता है. यू हैव वेब प्रोग्रामिंग. सो आप देख सकते हो थर्ड यूनिट के अंदर दे हैव कम्बाइंड लॉट ऑफ डिफरेंट सब्जेक्ट्स. थर्ड यूनिट में उन्होंने काफ़ी अलग अलग सब्जेक्ट्स को कम्बाइन किया है, जिसमें आपके प्रोग्रामिंग पैराडाइम्स हैं रिगार्डिंग द बेसिक्स ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस. ठीक है, फिर उसके बाद आपके पास ये कुछ सी लैंग्वेज आपके पास आ जाता है. फिर आपके पास ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है, जिसमें आपका जावा भी एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आता है, और आपका C++ भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अंदर ही आता है. देन यू हैव वेब टेक्नोलॉजी, और फिर आपके पास आता है कंप्यूटर ग्राफिक्स. सो बेसिकली योर दिस थर्ड यूनिट इज मेड अप ऑफ फोर सब्जेक्ट्स, तो चार सब्जेक्ट से मिलकर बनी है. फिर आपके पास फोर्थ यूनिट है, जिसमें आपके पास DBMS है. सो DBMS द एंटायर DBMS सब्जेक्ट इज देयर, बट अगेन अपार्ट ऑफ DBMS यू ऑल्सो हैव डेटा वेयर हाउसिंग एंड डेटा माइनिंग, यू हैव बिग डेटा एज वेल एज यू हैव नो SQL. ठीक है, तो इन सब के बारे में जो डिटेल डिस्कशन है कि हर एक जो सब्जेक्ट है उसका जो कट ऑफ रहता है, वो कितने नंबर के क्वेश्चन वहाँ से आते हैं, कितने क्वेश्चन किस सब्जेक्ट से आते हैं, तो वो सभी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे. विल बी डिस्कसिंग व्हाट आर द नंबर ऑफ क्वेश्चंस दे आस्क फ्रॉम अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट. डोंट वरी, विल टेक एवरीथिंग वन बाय वन. ठीक है, देन यू हैव सिस्टम सॉफ्टवेयर एंड ऑपरेटिंग सिस्टम. तो सिस्टम सॉफ्टवेयर और ऑपरेटिंग सिस्टम में आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम आएगा कंप्लीट आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है यहाँ तक पूरा. ठीक है, आफ्टर दिस ऑपरेटिंग सिस्टम वी हैव अ केस स्टडी. तो एक आपकी लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की केस स्टडी है, फिर आपके पास विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम की केस स्टडी है, और फिर उसके बाद आपके पास डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम है. तो अगर आप इस पूरी यूनिट को चेक करेंगे, तो जो पूरी यूनिट है विच इज सिस्टम सॉफ्टवेयर एंड ऑपरेटिंग सिस्टम, दिस कंप्लीट यूनिट इज योर ऑपरेटिंग सिस्टम सब्जेक्ट प्लस योर डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम प्लस द केस स्टडीज ऑफ लिनक्स एज वेल एज विंडोज. ठीक है, फिर आपके पास सिक्स यूनिट आती है. सो इन द सिक्स यूनिट इट इज कम्प्लीटली सॉफ्टवेयर टेस्टिंग एज वेल एज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग. तो इसमें दो पोर्शंस कंबाइंड है, वन इज सॉफ्टवेयर टेस्टिंग एंड सेकंड वन इज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, प्लस इट इज सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट आल्सो. बिकॉज अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग को स्टडी करेंगे, तो उसमें सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट भी यहाँ पर आएगा. देन योर सेवंथ यूनिट इज डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स. तो जो पूरा डेटा स्ट्रक्चर्स और एल्गोरिथम सब्जेक्ट है, ऑल द एल्गोरिथम्स आर गिवन, व्हाट आर द डेटा स्ट्रक्चर्स आर देयर. सो देयर एडवांस्ड एल्गोरिथम्स आल्सो, फॉर एग्जांपल पहले एल्गोरिथम फॉर सॉर्टिंग एंड अप्रॉक्सीमेट एल्गोरिथम, रेंडमाइज्ड एल्गोरिथम, ऑल दिस प्रेजेंट इन द डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम.
फिर आपके पास थ्योरी ऑफ कंपटीशन एंड कंपाइलर डिज़ाइन है, ये भी दो सब्जेक्ट्स का मिक्सचर है. टीओसी इज़ अ डिफरेंट सब्जेक्ट एंड कंपाइलर डिज़ाइन इज़ अ डिफरेंट सब्जेक्ट. देन वी हैव डेटा कम्युनिकेशन. सो बेसिकली जो गेट के लिए हम डेटा हम कंप्यूटर नेटवर्क्स पढ़ते हैं, सो दैट एंटायर सब्जेक्ट इज़ देयर, प्लस देयर सम एक्स्ट्रा थिंग्स आर ऑल्सो देयर. जैसे कि यहाँ पर हमारे पास मोबाइल टेक्नोलॉजी आता है जिसको मोबाइल कम्युनिकेशन भी बोलते हैं, एंड वायरलेस कम्युनिकेशन, इट्स ऑल्सो कॉल्ड एज वायरलेस कम्युनिकेशन. उसके अलावा फिर आपके पास क्लाउड कंप्यूटिंग और IoT का सिलेबस भी है, ठीक है. और फिर आप अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टडी करेंगे तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है इट इज़ मोर लाइक अ सॉफ्ट कंप्यूटिंग, बिकॉज इसके अंदर आपके पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आएगा, यू हैव नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, यू हैव फजी सेट्स, फजी लॉजिक, यू हैव जेनेटिक एल्गोरिथम्स. तो ये सभी चीज़ों का जो मिक्सचर है इट मेक्स दिस AI सब्जेक्ट एज अ सॉफ्ट कंप्यूटिंग सब्जेक्ट. तो ये इसको सॉफ्ट कंप्यूटिंग सब्जेक्ट बनाता है. तो आई बिलीव ऑल ऑफ यू आर ऑलरेडी फैमिलियर विद कि जो हमारे पास कौन कौन से सब्जेक्ट है, ऑल ऑफ यू आर ऑलरेडी फैमिलियर विद इट कि व्हाट आर द सब्जेक्ट्स विच आर प्रेजेंट हियर. सो नाउ योर क्वेश्चन इज सर, व्हाट इज द पेपर एनालिसिस, व्हाट इज द मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है. तो अगर आप जाएंगे इन द वेब पेज दैट आई हैव शेयर्ड यू, इन दिस वेब पेज आई हैव ऑलरेडी क्रिएटेड द प्रीवियस ईयर एग्जाम एनालिसिस. तो एक हमारे पास ये टॉपिक है, यहाँ पर मैंने ऑलरेडी जितने भी एग्जाम एनालिसिस है उसको डिटेल्ड एनालिसिस आपको दिया है. सो दिस इज अ डिटेल्ड एनालिसिस फॉर ईच एंड एवरी ईयर. जैसे कि वी स्टार्टेड दिस एनालिसिस फ्रॉम द ईयर 2017. तो ये आपका 2017 का एग्जाम एनालिसिस है. फर्स्ट ऑफ ऑल यू कैन वॉच द वीडियो फॉर 2017 एग्जाम एनालिसिस. तो दिस इज 2017 पेपर 2 एग्जाम एनालिसिस एंड दिस इज योर 2017 पेपर 3 एग्जाम एनालिसिस. आप इस वीडियो को जाकर देख सकते हैं. इन दिस वीडियो आई हैव डन प्रॉपर एग्जाम एनालिसिस, ठीक है. और फिर उसके बाद आपके पास ये कुछ पेपर एनालिसिस है. ये जून 2018 का एनालिसिस है कि जून 2018 में किस सब्जेक्ट में से कितने मार्क्स का पोर्शन आया था. देन दिस इज दिसंबर 2018. ये जो एनालिसिस है ये दिसंबर 2018 का है. सो यू कैन ऑल्सो फिगर आउट कि दिसंबर 2018 में कौन से सब्जेक्ट में से कितने मार्क्स का आया था. एंड देन दिस इज़ फॉर जून 2019. ये जो एनालिसिस है यहाँ पर ये जून 2019 का एनालिसिस है. सो यू कैन सी दीज एनालिसिस फॉर ईच एंड एवरी सब्जेक्ट. ये हर एक सब्जेक्ट के लिए एनालिसिस अवेलेबल है. यू कैन वॉच, यू कैन व्यू ईच ऑफ दीज एनालिसिस फॉर एवरी सब्जेक्ट. हर एक सब्जेक्ट की आप एनालिसिस देख सकते हैं अबाउट वट इज द नंबर ऑफ मार्क्स दे आर आस्किंग फ्रॉम दीज सब्जेक्ट्स, ठीक है. सो यू हैव टू वॉच दिस एनालिसिस वेन यू आर गोइंग टू स्टार्ट योर प्रिपरेशन. तो सबसे पहले आपको करना ये है कि जो पूरी एग्जाम एनालिसिस है अबाउट विच फ्रॉम विच सब्जेक्ट हाउ मेनी मार्क्स ऑफ क्वेश्चन दे आर आस्किंग, यू हैव टू गो थ्रू दिस एंटायर एनालिसिस प्रॉपरली. आपको पूरी एनालिसिस में को गो थ्रू करना है. एंड देन दिस इज़ द कट ऑफ फॉर JRF एंड असिस्टेंट प्रोफेसर. तो ये जो कट ऑफ है दिस इज़ योर जून 2019 कट ऑफ. आई विल अपडेट द डिसम्बर 2019 कट ऑफ वेरी सुन. तो जून 2019 में वेन दिस इज़ फॉर अनरिजर्व कैटेगरी असिस्टेंट प्रोफेसर की जो कट ऑफ गई थी दैट वॉज 62%. एंड दिस इज JRF एज वेल एज असिस्टेंट प्रोफेसर. और आपके पास OBC कैटेगरी में जो JRF और असिस्टेंट प्रोफेसर की कट ऑफ रही थी दैट वॉज 58%. एंड यू कैन सी द कैटेगरी वाइज कट ऑफ फॉर ईच ऑफ दीज सेक्शंस. आप हर एक सेक्शन में कैटेगरी वाइज कट ऑफ को चेक कर सकते हैं, ओके. एज वेल एज फॉर असिस्टेंट प्रोफेसर ओनली द कट ऑफ फॉर जो आपका जून है, लेट मी राइट डाउन हियर. तो आपके पास ये जो असिस्टेंट प्रोफेसर की कट ऑफ रही थी फॉर दिस जून 2019, सो जून 2019 में द कट ऑफ फॉर असिस्टेंट प्रोफेसर वॉज 54%. तो वो 54% थी. और जो आपके पास OBC कट ऑफ थी दैट वॉज 47%. बट इफ़ यू लुक एट दिस सेम कट ऑफ, अगर आप सेम कट ऑफ को चेक करेंगे फॉर दिसंबर 2019, तो दिसंबर 2019 में असिस्टेंट प्रोफेसर की कट ऑफ गई है 52%. एंड योर JRF द कट ऑफ इज नियर 60%. जो JRF की जो कट ऑफ है वो अराउंड 60% रही है और असिस्टेंट प्रोफेसर की कट ऑफ 52% रही है. सो बिफोर आफ्टर गोइंग थ्रू द सिलेबस यू हैव टू गो थ्रू कि किस किस सब्जेक्ट में से कितने क्वेश्चन आए हैं. यू हैव टू गो थ्रू दिस कंप्लीट एनालिसिस एंड देन यू हैव टू गो थ्रू दिस एंटायर कट ऑफ ऑल्सो कि वट इज़ द अमाउंट ऑफ मार्क्स यू हैव टू स्कोर. एंड देन यू हैव टू फिगर आउट व्हाट आर द क्रिटिकल सब्जेक्ट्स, यानी कि ऐसे सब्जेक्ट जिनको आप अपनी प्रिपरेशन पे मिस नहीं कर सकते. सी इन UGC नेट यू हैव अ टोटल ऑफ 23-24 सब्जेक्ट. UGC नेट में आपके पास टोटल 23 सब्जेक्ट्स हैं बट यू डू नॉट हैव टू कंप्लीट ऑल दिस 23 सब्जेक्ट्स बिकॉज काफ़ी ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें से ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे गए हैं. दे हैव नॉट आस्क्ड मेनी क्वेश्चंस फ्रॉम मोबाइल कंप्यूटिंग, लाइनक्स,
distributed operating system. They are not asked many questions from NoSQL, right? And even data warehousing and data mining. ऐसे कुछ ऐसे subject हैं जिसमें से काफ़ी कम questions पूछे गए हैं. So there are approximately 5 to 6 subject. From these 5 to 6 subjects, they are hardly asking 5 to 6 questions only. So you can leave these 5 to 6 subjects in your exam preparation. तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जो कि बहुत ही क्रिटिकली इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी एग्जाम प्रिपरेशन के लिए. तो कौन कौन से सब्जेक्ट जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? द सब्जेक्ट डेट आर इंपॉर्टेंट इज डिजिटल लॉजिक. आप इसको लीव नहीं कर सकते. यू हैव टू स्टडी सी प्रोग्रामिंग, सी प्लस प्लस, एज वेल एज सम कॉन्सेप्ट ऑफ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग. यू कैन डू प्रोग्रामिंग एंड डेटा स्ट्रक्चर्स. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बिकॉज प्रोग्रामिंग डेटा स्ट्रक्चर्स प्लस एल्गोरिथम्स. So these three subjects, they have asked approximately 11 questions from these three subjects. So in subject ko aap miss nahin kar sakte. Then from theory of computation, they have asked 7 questions. From compiler design, they have asked 4 questions. So in dono ko mila kar, it is basically your 10% of paper 2. Aur ye bhi aapka approximately 10% hai paper 2 ka. Theek hai? In the same way, this operating system is 7%. I mean 7 questions they have asked from operating system. कंप्यूटर आर्किटेक्चर में से 7 क्वेश्चंस पूछे गए हैं. कंप्यूटर नेटवर्क्स एंड डिजिटल कम्युनिकेशन इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट. फ्रॉम दिस कंप्यूटर नेटवर्क्स दे हैव आस्क्ड 10% ऑफ द एंटायर पेपर. तो अगर आप चेक करेंगे, दीज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स. ये ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनको आप अपनी एग्जाम प्रिपरेशन के लिए छोड़ नहीं सकते. यू हैव टू प्रिपेयर दीज सब्जेक्ट्स थॉरली. इफ़ यू काउंट द टोटल नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स, इट इज़ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So out of 23, there are 17 subjects. 16 out of 23, there are 16 to 18 subjects are there which are extremely important. These are extremely important subjects. So you do not have to study all these 23 subjects. आप पूरे 23 सब्जेक्ट्स को स्टडी नहीं कर सकते. आपको वो सब्जेक्ट्स को स्टडी करना है जो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है. एंड द सब्जेक्ट्स विच आर नॉट इंपॉर्टेंट, यू कैन लीव देम. ठीक है? जैसे कि दीज आर, डेटा माइनिंग इज अ सब्जेक्ट, आप इसको छोड़ सकते हैं बिकॉज इन डेटा माइनिंग दे हैव आस्क्ड ओनली 1 क्वेश्चन. फ्रॉम यूनिक्स दे हैव आस्क्ड हार्डली 1 क्वेश्चन. इन समटाइम्स दे आर नॉट इवन आस्किंग एनी क्वेश्चन फ्रॉम दिस. यू कैन ऑल्सो लीव माइक्रो प्रोसेसर. तो आपके सिलेबस में 8085 एंड 8086 माइक्रो प्रोसेसर है. सो यू कैन लीव माइक्रो प्रोसेसर बिकॉज दे आर नॉट आस्किंग एनी क्वेश्चन फ्रॉम माइक्रो प्रोसेसर. यू कैन लीव लीनियर प्रोग्रामिंग ऑल्सो. आपको लीनियर प्रोग्रामिंग प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है. यू कैन लीव HTML XML ऑल्सो बिकॉज they are asking very simple and basic questions from HTML and XML. It hardly takes 2 or 3 hours to prepare HTML. तो 2 से 3 घंटे ही आपको लगेंगे HTML को prepare करने के लिए. And then you can leave advanced DBMS and NoSQL. तो NoSQL, advanced DBMS को भी आप छोड़ सकते हैं because they have asked only one question from this part. And you can also leave IoT and mobile computing. तो IoT और mobile computing से आप एक ही question पूछा गया है. तो अगर आप count करेंगे कितने subject आपको prepare नहीं करने हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 to 7 subjects are there जो आपको prepare नहीं करने हैं because in preparing these subjects you are going to waste lot of time. आप काफ़ी time waste करेंगे. तो first of all you should know when you are starting your preparation what are the subjects that you have to study and what are the subjects that you can leave. So this analysis is very very important because they are not asking very a lot of questions from this. Agar aap total number of questions ko count karenge, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7, so hardly 7% of the question paper is created from 7 subjects. जो 7 सब्जेक्ट्स में से आपका 7% पेपर आ रहा है. एंड फ्रॉम 15 सब्जेक्ट्स दे आर आस्किंग रेस्ट ऑफ द 90% ऑफ द पेपर. आपका जो 90% है वो 15 सब्जेक्ट्स में से आता है और फ्रॉम दीज 7 सब्जेक्ट्स ओनली 7% पेपर आ रहा है. सो यू कैन लीव दीज सब्जेक्ट्स इन योर प्रिपरेशन. ठीक है? श्योर दी गाइज, दोज हु वॉन्ट टू एनक्वायर फॉर द कोर्सेज प्लीज़ कॉल ऑन द नंबर्स. आप हमारी वेबसाइट पर जाएंगे. इफ़ यू गो टू आवर वेबसाइट यू कैन फाइंड द कॉन्टैक्ट नंबर्स हियर एंड यू कैन कॉल ऑन दीज नंबर्स. दे विल प्रोवाइड यू द कम्प्लीट इन्फॉर्मेशन. आई पर्सनली डू नॉट लाइक डिस्कसिंग द फीस विद द स्टूडेंट्स एंड द पीपल बिकॉज आई डू नॉट रियली फील कम्फर्टेबल विद इट. तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है रिगार्डिंग माई कोर्सेज, रिगार्डिंग द कोर्सेज, लाइव क्लासेज ऑल्सो, यू कैन कॉल ऑन द नंबर्स दैट इज गिवन ऑन आर वेबसाइट. यू कैन चैट विद दैम एंड दिल गिव यू कम्प्लीट इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग द कोर्सेज. ठीक है? देन दिस इज द वीडियो दैट यू कैन रेफर फॉर द बुक्स एंड रेफरेंस मटीरियल. तो ये जो वीडियो है इसको आप रेफर कर सकते हैं.
So in this entire video, we have given from for which subject what book you can refer. जैसे कि for theory of competition, you can refer Puntambaker, you can refer Peter Linz, right? And for graph theory, you can refer Narsingdeo. Then for computer networks, you can refer Frozen or William Stallings. And so this is representing what are the books which are important, and you can refer these books for those particular subjects. So this video also you can watch. And after this, this entire list is also given here. ये जो पूरी list है वो यहाँ पर भी given है कि for example, for Automata, which book you can refer. For Computer Architecture Organization, which book you can refer. For Operating System and Object Oriented Programming, the book that you can refer. तो यहाँ से अगर आपको कोई भी reference material और book की ज़रूरत है तो आप पूरी list को यहाँ से देख सकते हैं. You can see the entire list for each of these subject. Even for current trends and technology, the books are written. For Unix, the books are written. So if you want to buy any of these books, you can see the list here. ठीक है. And then there's a preparation timetable. In the last session, I have given you the preparation timetable कि आप अपनी exam preparation को कैसे करेंगे. So I have given you day by day preparation timetable. But again, I felt that giving a day by day preparation timetable was not very good idea. The reason is because when I give you a day by day preparation timetable, some of you are not able to follow that preparation timetable. आप में से काफ़ी ऐसे student हैं जो कि पूरे day by day preparation timetable को follow नहीं कर सकते हैं because you have different engagements on every day. Now in this time, what I'm going to do is I will give you a weekly timetable. Weekly timetable कैसे कि मैं आपको बताऊंगा कि हर हफ्ते आपको क्या prepare करना है. I mean, what are the subjects that you have to finish in every week. आपको हर हफ्ते किस subject को finish करना है वो सभी चीज़ें मैं इस बार एक video में बनाऊंगा. Very soon I'm going to make a video for this, and in that video I will update what are the subject that you have to prepare every week. ठीक है, तो उसको आप refer कर सकते हैं. Fine. Then you have these experiences from other people who have qualified the examination. You can also see the testimonials. Like for example, Prerna Bansals, she's a very good inspiration for the people. She's married, having a kid, and again she qualified the UGCNET examination. Just not UGCNET, she qualified the PGT examination, PRT examination. A lot of examinations she qualified, and she got a government job last year itself. Then you can see the interview with Abdul Qadir. So Abdul Qadir is currently doing PhD from IIT Roorkee. So you can see these interviews, so that because these interviews will help you to get motivated, as well as with the help of these interviews you can make your own preparation strategy. In videos, in interviews से आपको अपनी preparation strategy बनाने में help होगी, और इन videos की help से आपको motivation भी feel होगा. As well as then you can watch this video by Kapil Thakural. So जो कपिल ठकुराल हैं, ही इज़ करंटली डूइंग, आई थिंक ही जस्ट फिनिश्ड हिज एमटेक फ्रॉम आईआईटी रुड़की, एंड देन ही आल्सो क्वालिफाइड जेआरएफ व्हेन ही वाज इन एमटेक फर्स्ट ईयर. तो एमटेक फर्स्ट ईयर में ही क्वालिफाइड जेआरएफ एज वेल एज असिस्टेंट प्रोफेसर. सो यू कैन वॉच हिज इंटरव्यू हाउ टू प्रिपेयर फॉर दिस एग्जामिनेशन. देन you have interview with Deval Patel. So Deval Patel secured All India rank 1 in GATE 2017. So GATE 2017 mein All India rank 1 tha Deval Patel ka. So in this video he is telling how he prepared for the examination. To aap isko dekh sakte hain. This video is also very helpful for the people. To aap hamari website par jaake just watch these videos. These videos will really help you out. Then this is an interview with Mohammad Kashif. So Mohammad Kashif secured GATE All India rank 60. Mohammad Kashif ka jo rank tha wo GATE All India rank 60 tha. So you can watch this video, and this video will help you to prepare to create your strategy. Jo students toppers hain unki help se aapko kafi kuch seekhne ko milega with the help of these toppers, aur aapko ye cheeze bahut help karengi. Then this is the interview with Akash Verma. So Akash Verma secured GATE All India rank, I guess his rank was around 100 something. So I don't really remember right now. So you can watch these videos regarding their exam preparation. I think 134. So Akash Verma got All India rank 134. So aap ye videos yahan se dekh sakte hain. Theek hai. Then after you finished your entire syllabus, you can visit the test series also. Test series is currently available on our website, which is www.gatelectures.com. You can buy the test series from our Digimentor website, or you can call us on this number to get the test series. जैसे ही आपकी exam preparation हो जाएगी, and in the midway you can start
giving the test. Abhi test series available hai. The test series is available right now. So there's a mega test series as well as there's a mini test series. So you can attempt tests right now to see your preparation level. Aap apna preparation level dekhne ke liye test series ko attempt kar sakte hain. So this is also very helpful. Okay. And then this is your previous year analysis. This is June 2019 analysis. And this is complete analysis regarding from which subject they have asked which how many number of questions. कि किस सब्जेक्ट में से कितने क्वेश्चंस आए थे. तो इस एनालिसिस को आप पूरा देख सकते हैं. एंड इन दिस एनालिसिस वी हैव गिवन व्हाट इज़ द नंबर ऑफ क्वेश्चंस दे हैव आस्क्ड फ्रॉम विच सब्जेक्ट एंड इट इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एनालिसिस एज यू कैन आल्सो सी. तो यहाँ से आप अपनी एग्जाम प्रिपरेशन को यू नो प्लान आउट कर सकते हैं. तो ये जो पूरा पोस्ट है दिस एंटायर पोस्ट आई हैव क्रिएटेड सो दैट एवरीवन हु इज़ प्रिपेयरिंग फॉर यूजीसी नेट दे कैन गेट अ स्टेप बाय स्टेप गाइड कि आपको कहाँ से टेस्ट सीरीज लेनी है, आपको कहाँ से कौन सी बुक्स को रेफ़र करना है, आपको अगर वीडियो लेक्चर्स रेफ़र करने हैं या फिर कोचिंग लेनी है तो कहाँ से आप वीडियो लेक्चर्स या कोचिंग ले सकते हैं. एंड एवरीथिंग इज़ गिवन इन दिस एंटायर पोस्ट. इवन द कट ऑफ मार्क्स, कौन कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट आपको छोड़ने हैं, दिस एवरीथिंग इज़ गिवन इन दिस वीडियो, इन दिस पोस्ट. आई थिंक ये सब कुछ जो है इस पोस्ट के अंदर गिवन है. आई हैव गिवन द लिंक ऑफ दिस पोस्ट इन द कमेंट सेक्शन एज वेल एज द डिस्क्रिप्शन सेक्शन ऑफ दिस वीडियो. और यहाँ से जाके आप सभी डिटेल्स को प्रॉपरली चेक कर सकते हैं. ठीक है, क्लियर, फाइन. सो नाउ लेट्स टेक योर क्वेश्चंस वन बाय वन. मैं आपके क्वेश्चंस को आंसर करता हूँ. सो वी हैव फ्रॉम भूटिया, यू हैव अ क्वेश्चन. आई हैव सम सेलेक्टिव टॉपिक टू स्टडी एंड प्रिपेयर फॉर JRF. सो कैन आई एनरोल सेलेक्टिवली रिगार्डिंग टॉपिक्स, बट विल बी द चार्ज टॉपिक वाइज इफ आई डोंट वॉन्ट टू एनरोल फॉर एंटायर टॉपिक. थैंक यू. सी भूटिया, यू कैन जस्ट सेंड मी अ लिस्ट ऑफ योर टॉपिक्स. तो आप एक बार लिस्ट सेंड कर दीजिए. अकॉर्डिंगली I will ask you to join in the live classes, because the live classes that we are having right now, they are in the early morning. जो हमारी live classes रहती है वो early morning होती है, that is from 6 a.m. to 8 a.m. and then we have classes in the evening which is from 6 p.m. to 11 p.m. तो morning और evening में दो sessions होते हैं हमारे पास live classes के. So whenever I'm having that particular topic, I'll ask give you a link so that you can join that session. ठीक है. And meanwhile, what you can do is just send us a message on WhatsApp, send the topics that you want to study, and accordingly, we will invite you for the topics in the live class. Okay. For weekly timetable, we will update the weekly timetable within 1 week. हम अगले एक हफ्ते के अंदर weekly timetable update कर देंगे. So right now it is January. So I'll give you a weekly timetable from February onwards. February से लेकर और जो जून तक का टाइम टेबल है, फरवरी टू 30th ऑफ मे, आई विल गिव यू अ वीकली टाइम टेबल. इन दैट वीकली टाइम टेबल आई विल स्पेसिफाई कि आपको किस वीक में कौन सा सब्जेक्ट स्टडी करना है और कितने टाइम तक आपको सब्जेक्ट फिनिश करना है. सो यू कैन यूज दैट वीकली टाइम टेबल टू प्लान योर प्रिपरेशन. ठीक है भूटिया, वट टाइप ऑफ क्वेश्चन कैन बी पॉसिबल इन कमिंग जून 2020 एग्जामिनेशन. सी दे आर you know the type of questions that they are asking is almost the same every year. They are asking similar kind of questions, but you can see the pattern is that the questions which are coming in gate examination now, those questions are coming in UGC net. To jo questions gate mein aate the pehle, wo questions ab UGC net mein aate hain. Okay, let me do one thing, let me change this one also. सो आई बिलीव नाउ यू कैन सी मी. ठीक है, तो जो क्वेश्चंस पहले गेट में आते थे, नाउ दोज क्वेश्चंस आर कमिंग इन यूजीसी नेट. प्लस जो क्वेश्चंस हैं दे आर मोर लाइक कमिंग फ्रॉम दीज डिफरेंट एग्जामिनेशंस. द प्रीवियस ईयर गेट क्वेश्चंस आर कमिंग इन यूजीसी नेट, द प्रीवियस ईयर इसरो क्वेश्चंस आर कमिंग इन यूजीसी नेट. सो व्हेन यू हैव टू प्रिपेयर, तो आपको इन सभी एग्जामिनेशंस के क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करना है, बिकॉज विदाउट सॉल्विंग दीज एग्जामिनेशंस क्वेश्चंस यू कैन नॉट यू नो गेट अ गुड रैंक इन यूजीसी नेट. आई मीन यू कैन नॉट रियली क्वालिफाई JRF. तो आपकी जो प्रिपरेशन है वो गेट टॉप रैंक्स की होनी चाहिए. इफ़ यू कैन सिक्योर टॉप ऑल इंडिया रैंक टॉप 1000 इन गेट, देन यू कैन इजिली क्वालिफाई यूजीसी नेट JRF ऑल्सो. ठीक है. See, Amandeep, I am taking the live classes. I am the faculty in the live classes. And
the language of the live classes is bilingual. So I repeat every sentence in English as well as the same sentence in English, in Hindi also. So if you are comfortable with Hindi, still you can attend the class. If you are comfortable with English, still you can attend the class. And I think most of the people, they are comfortable. Aur sab kuch samajh mein aata hai sabko. So whatever you prefer of medium, choice of medium, if you want to, you know, if you want to understand in Hindi, that is also fine. If you want to understand in English, that is also fine. Theek hai? सो पारुल यू कैन टेक अ प्रिंट आउट फॉर द सिलेबस इन आवर वेबसाइट. आप हमारी वेबसाइट पर जाइए, फ्रॉम देयर यू कैन टेक अ प्रिंट आउट ऑफ द सिलेबस और वहाँ से आप उसकी हार्ड कॉपी ले सकते हैं. ठीक है. सी अमनदीप, टिल नाउ वी हैव फिनिश्ड डिस्क्रीट मैथमेटिक्स एंड वी हैव फिनिश्ड डिजिटल लॉजिक एंड दीज टू सब्जेक्ट्स आर डन एंड करंटली अराउंड 3 क्लासेज आर डन फॉर सी प्रोग्रामिंग. तो सी प्रोग्रामिंग की 3 क्लासेज हो चुकी हैं. Two subjects are already done. In the next 15 days, the next, which is C, data structures and algorithms, these 3 subjects will be finished in next 15 days. Agle 15 days mein ye tino subject finish ho jayenge. What you can do is, you can call us on the numbers, which is 9821876104. I've written the phone numbers in the chat window. तो चैट विंडो में मैंने फ़ोन नंबर्स लिख दिए हैं. आप इन नंबर पर फ़ोन करके जो कंप्लीट डिटेल है वो ले सकते हैं. इफ़ यू हैव एनी क्वेरी रिगार्डिंग द लाइव क्लासेस, इफ़ यू हैव एनी क्वेरी रिगार्डिंग द वीडियो लेक्चर्स, तो आप चैट विंडो पे जो नंबर मैंने दिया है, यू कैन कॉल ऑन दिस नंबर एंड यू कैन टेक द कंप्लीट डिटेल्स रिगार्डिंग इट. ठीक है. एनी अदर क्वेश्चन? Great. So I hope I have answered all your queries. Just do one thing, I have also sent you the link of this web page. Maine web page ka link aap sabhi ko chat window ke andar send kiya tha. You can also see the link of the web page on the comment section of this video as well as on the description section of this video. Is video ke comment aur description section pe aap web page ka link de sakte hain. From that link you can easily see the entire preparation strategy. Kaun kaun si books follow karni hai, kaun kaun se subject padhne hai, kaun kaun se subject chhodne hai. This everything you can see from the link itself. Okay. And those who are watching this video, jaldi se video ko like kar dijiye, hit like on the video and subscribe to the channel. So I can only see 4 likes so far. Mujhe, I think I need 50 likes. So please like the video as soon as possible. Jaise hi like button ko dikhe, press it. Theek hai? So I hope that I've answered all your queries. It was a very quick session and this is regarding your exam preparation. Regarding how to follow, what is the basic information that you needed. ठीक है. And I hope that I've answered all of your queries. मैंने आप सभी की queries को answer कर दिया है. So we will meet very soon again and I'll bring some more very good information for all of you. आप सभी के लिए बहुत अच्छी information लेकर आऊँगा. And if you want to enroll for our courses, please call on the number that is given in the chat window and hit like the video and subscribe to the channel. ठीक है. Thank you so much for joining in and take care. Love you all.